ना थ्रोटल पोजीशन सेंसर मैंने लगाया हुआ है जो मैंने पहले निकाला था। देखें इसके डायल को थोड़ा सा मैं घुमाऊंगा, ये देखें अभी आवाज़ आनी शुरू हो गई। ये यहाँ से ट्रांसमिशन की इस जगह से आ रही है आवाज़। अब जब मैं छोड़ देता हूँ तो ये आवाज़ आनी बंद हो जाती है। ये यहाँ पे इस पोजीशन पे आती है। अभी वो करंटली मिडल पे सेट है, तो मैं इसको वापस से इस जगह पे कर दूँ। क्या आपकी भी इसी तरह ट्रांसमिशन आवाज़ करती है? नॉर्मल है क्या है? और ये जब गाड़ी स्टार्ट होती है तो फिर पी और एन पे आवाज़ नहीं आती, डी पे आती है।